दो टाइप के फ्राइड राइस बने हैं आज तो, और ज़बरदस्त है ऐसा लग रहा है। इसमें फ़र्क क्या है मालूम? एक फ्राइड राइस फुफ्फू ने बनाए हैं और एक मेरे मैडम जी ने बनाए हैं। अब कौन से फुफ्फू ने बनाए, कौन से मैडम जी ने बनाए वो तो मुझे मालूम नहीं है, लेकिन मैं तो ये जिसमें कम था वो निकाल रहा हूँ। अंदर छोटा छोटा गोश्त का टुकड़ी होता है मटन का, ऊपर डालने के लिए ये हल्दी वाला तेल होता है। देखो ये उसकी जान है, ये हल्दी वाला तेल जिसमें गोश्त पकाया होता है ना, वही तेल। अब एक्स्ट्रा धनिया डालना हो तो डालो। जो रिलेटेड लिंक दिख रहा है उसके ऊपर पूरा रेसिपी आज अपलोड हुआ है, जाइए और बनाइए।